गाइस, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय चैनल। तो जनाब, आप आज की रेमेडी आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। तो जल्दी से जाइए, मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो आज की वीडियो हमारी है कफिंग के बारे में। एक किस्म की कफिंग जिसको कहते हैं खुश्क किस्म की खांसी, और वो बहुत ही ख़तरनाक होती है। मतलब वो जब शुरू हो जाती है ना तो फिर रुकने का नाम ही नहीं लेती, और बंदा उसमें सांस भी नहीं ले सकता। इतना कि वो क्या होता है कि आंसू भी बहने लगते, बात नहीं कर सकता। तो पानी भी हम पी लेते हैं, नमक का भी यूज़ कर देते हैं, तो फिर भी वो ठीक नहीं होती। तो उसके लिए बहुत ही अमेजिंग रेमेडी है, और आपने सिर्फ 2 चीज़ें लेनी है एंड आपका मसला जो है वो ख़त्म हो जाएगा। तो उसके लिए आपने क्या लेना है? उसके लिए आपने लेना है गैलेस्टीन। ठीक है, तकरीबन हर घर में अवेलेबल होता है। नहीं अवेलेबल तो मार्केट जाए और अपने लिए जल्दी से ग्लिसरीन लेके आए। ग्लिसरीन के बहुत ही अमेजिंग फ़वाइद है, जिसमें मैं इंशाल्लाह और भी वीडियोस बनाऊंगी, लेकिन आज मैं कफिंग के हवाले से। तो अच्छा, तो ये आपने लेना है, ग्लिसरीन लेना है, ठीक है। और इसके साथ आपने लेमन लेना है। आपने क्या करना है, एक ग्लिसरीन की 1 चम्मच आपने ले लेनी है ऐसे। ठीक हो गया। ये 1 चम्मच हमने ग्लिसरीन ले लिया, और इसके साथ हमने लेमन के 3 to 4 ड्रॉप्स आपने लेमन के उसमें डाल देने। इस तरह से, ठीक है। और ये आपने क्या करना है, इसको मिक्स करके इस तरह से आप अपने लिए किसी भी कंटेनर में रख दें। लेकिन ये इसका ये मतलब नहीं है कि आप हफ्तों इसको स्टोर करेंगे, नहीं, आप इसको फ्रेश बनाया करें। मतलब एक दिन के लिए आप इतना बनाएं कि वो एक दिन आपका उस पर गुजर सके, फिर नेक्स्ट डे के लिए आप फिर फ्रेश बनाएं, फिर वही उस पर काम ना चलाइएगा। तो हमने 1 चम्मच ले लिया है, ठीक है। तो जब भी आपको कफिंग स्टार्ट हो जाती है, वो इस किस्म की खांसी, तो आपने इससे थोड़ा सा आपने ले लेना है, इसको आपने खा लेना है, ठीक है। तो इसके साथ आपकी वो खांसी वो रुक जाएगी। तो ये आपने ज़रूर इसको अप्लाई कर देना है। तो ये तो हमारी हो गई कफिंग के लिए ग्लिसरीन की रेमेडी। लेकिन जो दूसरी हमारी रेमेडी है, उसको सुन के ना आप मुझे दुआएं देंगे आप अपनी बहन को, कि क्या कमाल की रेमेडी मैं आपके लिए इस विंटर के लिए, स्पेशली इस विंटर के लिए मैं लाई हूँ। तो अगर आपने देखा होगा तो अक्सर विंटर में वो होता है, अक्सर विंटर में ना लोगों की जो हाथों की उंगलियां होती है या पैरों की होती है, या हाथ पैर जो है वो उसमें स्वेलिंग हो जाती है। वो ठंड और उसकी वजह से, गर्म की वजह से, क्योंकि हम हीटर के पास बैठते हैं, हीटर से जाके फिर बाहर निकलते हैं, तो ठंड और उस गर्म की वजह से वो हमारे पास में पाँव वगैरह में स्वेलिंग हो जाती है, और उसकी इतनी इचिंग होती है ना, इतनी खारिश होती है ना, बंदा चाहता है कि बस हाय हाय उससे मैं सारा जो स्किन है इसको मैं पील ऑफ ही कर दूँ। और इतनी वो तकलीफ़ देह होती है कि मतलब आप उसको फिर अंदर कंबल वगैरह में अंदर भी नहीं कर सकते। बहुत ही ज़्यादा मसला होता है, जूते पहन के भी उसको में बहुत ही ज़्यादा मसला होता है। आजकल मेरे तो खुद अपनी सिस्टर जो है बहुत ज़्यादा वो इससे मसले से 2-4 है, तो उसके लिए मैंने एक रेमेडी बनाई थी। तो इस रेमेडी से मेरी सिस्टर को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। तो आई थॉट दैट वाई नॉट आई शेयर विद यू पीपल। तो मैं इसलिए मैंने आपने सिंपल यही 2 चीज़ें आपने इसके लिए भी लेनी है, इसके लिए भी आपने लेना है ग्लिसरीन। एक मतलब आप इसको स्टोर भी कर सकते हैं, 1 हफ्ते के लिए आप इसको स्टोर कर सकते हैं। तो आपने इस तरह से मैं यहाँ पे 1 चम्मच ले रही हूँ, ठीक है। आपने कितने दिन के लिए लेना है, 1 दिन के लिए या एक पूरे हफ्ते के लिए, तो फिर ज़्यादा आप ले। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे ले रही हूँ 1 चम्मच ग्लिसरीन, और इसके साथ मैंने 5 to 6 ड्रॉप्स मैंने इसके डालने हैं, लेमन के डालने। इस तरीके से आपने ये डालें। 1 चम्मच के लिए मैं 5 to 6 लेमन ड्रॉप्स ले रही हूँ। आप ज़्यादा बनाएंगे तो इस तरह से आपने लेमन ड्रॉप्स भी उसको भी ज़्यादा रखना है। आपने सिंपली क्या करना है, सिंपली इसको आपने रात को पैरों पे लगा देना है,
जब आप रात को सोने के लिए जाए ना बेड पे, तो आपने इसको लगा देना है, ठीक है। और आप फिर देखिए कुछ दिनों के यूज़ से ही आप देखिए कि आपकी जो स्वेलिंग हुई होती है या जो स्किन ख़राब रेड किस्म की और क्या ब्लूइश कलर की इस तरह की हो जाती है ना उसकी वजह से, तो वो इंशाल्लाह उसके साथ हील हो जाएगी, आपकी स्किन भी ठीक हो जाएगी और आपका मसला जो है वो भी ख़त्म हो जाएगा। एंड साथ आप मुझे बहुत दुआएं देने वाले हैं। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा एंड अप्लाई भी कीजिएगा। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।